वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं हूँ मोएज शाहिद। तो आज मैं जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ वो है एक टैब जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी टैब ई। तो फ्रेंड्स ये 8GB इसकी स्टोरेज है, 3G सपोर्ट करता है और 1 ईयर वारंटी के साथ आता है, 1 ईयर वारंटी। और ये देख सकते हैं इसके बारे में लिखा हुआ है जो कि चाइनीज में लिखा हुआ है, आप नहीं पढ़ सकते। और ये लिखा हुआ है कि ये मेड इन चाइना है और ब्राउन कलर में ब्राउन। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं शुरू। इससे हम रखते हैं साइड पे। और फ्रेंड्स ये हमारा टैग देख सकते हैं जो कि बहुत ऑसम लग रहा है, बहुत अच्छा। अब हम इसे निकाल लेते हैं, अपने डिवाइस को रखते हैं साइड पे। तो फ्रेंड्स ये वारंटी कार्ड आता है और यूजर मैनुअल, लीड और चार्जर। फ्रेंड्स ये रहा हमारा डिवाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ब्राउन कलर में। फ्रेंड्स इसका स्क्रीन 9.6 इंच की है और फ्रंट कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और बैक 5 मेगापिक्सल का। 8GB स्टोरेज, 1.5 रैम, 5000 mAh की फ्रेंड्स बैटरी, 5000 mAh जो कि आपका एक दिन आराम से निकाल लेगी। और इसकी जो प्राइस है वो है 22,500। और ये सिम का स्लॉट और ये मेमोरी कार्ड का, ये देखते हैं हम इसके 256GB तक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं और सिंगल सिम के साथ ही आता है। तो फ्रेंड्स मेरा ये था रिव्यू इस टैब के बारे में। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब जरूर करना, ऐसी लेटेस्ट वीडियो लाता रहूंगा आपके लिए। बाय बाय।